Hello students, the concept of business is today's topic. The term business is derived from the word busy. Thus the business means being busy. However, in the specific sense, business refers to an occupation in which people regularly engage in activities related to purchase, production and sale of the goods and services with earning profit. In every society, people undertake various activities to satisfy their need. These activities may be broadly classified into two groups, economic and non-economic activities. Dear students, हम जो भी कुछ activity करते हैं society में, हम उसको दो भागों में बांट सकते हैं, economic activities और non-economic activities. Economic activities are called business. Or we can say business is an economic activity. So the same definition of economic activities, the activities which are performed to earn profit by producing, by purchasing, by selling the goods and services. On the other hand, the activities which are performed out of the love, sympathy, sentiment, patriotism, these are called non-economic activities. हम एग्जांपल देखते हैं, लाइक अ मैनेजर इज वर्किंग इन एन ऑफिस, टीचर इज टीचिंग इन ए स्कूल, अ वर्कर इज वर्किंग इन अ फैक्ट्री. दिस ऑल आर अर्न देयर लाइवलीहुड एंड देयरफॉर दे आर एंगेज्ड इन द इकोनॉमिक एक्टिविटीज. लेकिन हम नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज के एग्जांपल देखते हैं, अ हाउसवाइफ इज कुकिंग द फूड फॉर हर फैमिली, अ बॉय हेल्पिंग एन ओल्ड मैन क्रॉस द रोड आर परफॉर्मिंग नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज. Because these activities are done out of the love, sympathy. तो हमने social activities को दो भागों में बांटा था, society की activities को दो भागों में बांटा था, economic and non-economic. So business is an economic activity. But हम business की activities को फिर से तीन भागों में बांट सकते हैं. That is what? Number first, business itself. दूसरा profession और third है employment. So how the business is different from the profession and the employment, we have to go through the different features of business, characteristics of the business. So number first characteristic of the business is what? An economic activity. So business is an economic activity, we know very well. In this we perform all the activities is to earn profit by doing purchasing, by producing the goods and selling to the needy people. It is what a business is, an economic activity. Second feature of business is production or procurement of the goods and services. So before goods are offered to the people, hum jo bhi goods customers ko dete hain, the first of all a businessman, a manufacturer, firstly purchase the goods, it means raw material, purchase the capital goods, it means machinery, then transform the raw material into the finished goods, make the goods consumable, us goods ko want satisfying usme features dale jate hain, like a businessman purchase wool, cotton from the farmers, then after they process that wool and cotton into the finished goods, wools ke sweater banata hai, cotton ke cloth banata hai. Then after they sell into the market, they supply to the customers. So the production or procurement of the goods and services are done in the business. जो भी goods हमने purchase किए थे, procure किए थे, उसको हमने value addition किया, transformation of the goods into the finished goods. Then after we do the work of selling these goods to the needy people. So businessman इन सारे goods को through the shops बेचता है कस्टमर्स को. सो अगर हम देखें कि इफ द बिजनेस मैन परचेज द गुड्स एंड प्रोसेस द गुड्स बट द बिजनेस मैन इज नॉट सेलिंग द गुड्स इन टू द मार्केट, देन इट विल बी नॉट कंसिडर्ड एज द इकोनॉमिक एक्टिविटी, इट विल बी कंसिडर्ड एज द सेल्फ कंजम्पशन एक्टिविटीज. जैसे कि कुकिंग द फूड एट द होम फॉर द फैमिली, इट इज नॉट द बिजनेस, बट कुकिंग द फूड and selling it to others in a restaurant, it is called a business. Fourth point aata hai,
डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस। बिजनेस इन्वॉल्व्स डीलिंग इन गुड्स और सर्विसेज ऑन द रेगुलर बेसिस मीन्स वन सिंगल ट्रांजेक्शन ऑफ द सेल और परचेज, देयर फॉर डज नॉट कॉन्स्टिट्यूट द बिजनेस। इट मीन्स एवरी टाइम वी हैव टू परचेज द गुड्स, प्रोसेस द गुड्स एंड सेल दिस गुड्स टू द पब्लिक, टू द कस्टमर्स, एंड इट मस्ट बी गो ऑन एंड ऑन। इट इज वॉट डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस। फिफ्थ फीचर है प्रॉफिट अर्निंग मोटिव। एवरी बिजनेस मैन वॉन्ट टू अर्न प्रॉफिट। इट मीन्स वॉट एवर ही इज डूइंग जस्ट टू अर्न प्रॉफिट। ही इज ट्रांसफॉर्मिंग द रॉ मटेरियल इन टू द फिनिश गुड्स, मेकिंग द रॉ मटेरियल मोर यूजफुल। सो एवरी बिजनेस मैन वॉन्ट टू अर्न मोर प्रॉफिट। इट इज द अनदर इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ बिजनेस। अगर कोई बिजनेस सिर्फ गुड्स बना रहा है, परचेस कर रहा है और लोगों में बांट रहा है, सो इट इज़ ए नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। ये एक सोशल वेलफेयर है। इट इज़ द एक्टिविटीज विच इज डन आउट ऑफ लव, सिंपैथी, सेंटिमेंट्स। सो इट विल बी नॉट कंसिडर्ड एज इकोनॉमिक एक्टिविटी इफ इट इज नॉट डन फॉर प्रॉफिट अर्निंग। सिक्स्थ पॉइंट आता है अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न। एज यू नो दैट इट इज़ द ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस टू अर्न प्रॉफिट। मगर यह ज़रूरी नहीं है कि एवरी बिजनेस विल अर्न प्रॉफिट बिकॉज देयर इज अनसर्टेनिटी ऑफ द रिटर्न। हो सकता है कि वॉट यू आर प्रोड्यूसिंग द प्रोडक्ट मे नॉट बी लाइक्ड बाय, मे नॉट बी डिमांडेड बाय द कंज्यूमर्स। इट इज़ पॉसिबल कि वो आपका प्रोडक्ट को लाइक नहीं करें। हो सकता है आपके प्रोडक्ट में कुछ इम्परफेक्शन हो। देर आर द न्यूमरस रीजन फॉर द फेलियर ऑफ एनी बिजनेस। अगर आप कोई इफ़ यू आर नॉट फॉलोइंग ऑल द रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ द गवर्नमेंट तो योर बिजनेस में भी फेल्ड। यू मे बी चार्ज पेनल्टीज एंड फाइन्स ऑल्सो। सो देर आर द अनसर्टिनिटी ऑफ रिटर्न। इट मीन्स यू मे अर्न प्रॉफिट, यू मे नॉट। इट इज़ 100% अ रिस्क फैक्टर। रिस्क फैक्टर इज इन्वॉल्व्ड एट देयर। एज आई टोल्ड यू द सेवेंथ इसका फीचर है एलिमेंट ऑफ द रिस्क। सो बिजनेस इज एवरी टाइम सराउंडेड बाय द वेरियस रिस्क। रिस्क अनसर्टेनिटी से रिलेटेड है। रिस्क से ही अनसर्टेनिटी ऑफ द रिटर्न होता है। तो रिस्क कितने तरह की हो सकती है? लेट्स सी। रिस्क इज रिलेटेड विद द न्यूमरस फैक्टर लाइक चेंज इन द कंज्यूमर टेस्ट। आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं अब वो लोग पसंद नहीं कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे देश में माइक्रोमैक्स कंपनी 3G मोबाइल बनाया, लोगों को बहुत पसंद आया। मगर जैसे ही दूसरी कंपनी ने 4G मोबाइल बनाया तो दे ऑल्सो वॉन्ट द 4G मोबाइल। नाउ माइक्रोमैक्स कंपनी हैज़ टू प्रोड्यूस द न्यू टाइप ऑफ द मोबाइल, बट अनफॉर्चुनेटली इट वॉज नॉट हैपन। जस्ट लाइक सेम मैनी कंपनीज, नोकिया फीचर्ड मोबाइल बनाने में मास्टर थी बट वो स्मार्टफोन नहीं बना पाए। सो चेंज इन द कंज्यूमर टेस्ट लीड्स टू अनसर्टेनिटी ऑफ द रिटर्न और इट इज़ द रिस्क फैक्टर। दूसरा हो सकता है चेंज इन द मेथड ऑफ द प्रोडक्शन। जो लेबर इंटेंसिव और कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी ऑफ प्रोडक्शन या लेटेस्ट टेक्नोलॉजी ऑफ द प्रोडक्शन आ जाते हैं तो कॉस्ट इफिशियंट होते हैं। अदर एंटरप्राइज मे एन्जॉय द कॉस्ट इफेक्टिवनेस और आपकी जो प्रोडक्ट है वो कॉस्टली बन रहा है तो इट विल बी नॉट सोल्ड इन टू द मार्केट। स्ट्राइक्स और लॉकआउट्स एट वर्क प्लेस। जो हमारे साथ में एम्प्लॉयज़ हैं अगर उनकी डिमांड्स हम फुलफिल नहीं कर रहे, इफ दे आर नॉट गेटिंग द फेयर रेमुनरेशन, इफ दे आर डिमांडिंग द मोर रेमुनरेशन, इफ दे आर हैविंग द डिफरेंट डिमांड्स रिगार्डिंग द वर्किंग कंडीशन एंड द डिफरेंट थिंग्स, सो वो स्ट्राइक्स और लॉकआउट्स कर सकते हैं जिससे कि हमारा प्रोडक्शन अफेक्ट होता है। इंक्रीज्ड कॉम्पिटिशन इन द मार्केट। मार्केट में हमारी जैसी और भी कई कंपनी आ गई है तो अल्टीमेटली वी हैव टू सेल अवर प्रोडक्ट एट द चीपर रेट्स। उससे भी हमारे बिजनेस को लॉस हो सकता है। फायर, कुछ और प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है। थेफ्ट, चोरी हो सकती है हमारे बिजनेस के अंदर गुड्स की। एक्सीडेंट्स, नेचुरल कैलामिटीज। सो देयर आर लॉट ऑफ फैक्टर्स रेस्पॉन्सिबल फॉर वेरियस टाइप्स ऑफ द रिस्क, हैंस इट लीड्स टू द अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न। हैंस नो बिजनेस कैन ऑल टुगेदर डू अवे विद द रिस्क। सो हम फिर से एक फ्लैशबैक में जाते हैं कि
What is the business? Business means being busy or doing any kind of the activities which is ultimate aim of earning profit by doing production, purchasing the goods and selling the goods to the needy people. In society in general, there is two types of the activities are performed: economic activities and non-economic activities. Again, we have classified the economic activities into the three parts. Number first, business; second, profession; and third is the employment. तो अभी हमने business के features पढ़े थे. Now we are going to compare the business, profession and employment. Profession का मतलब होता है जिसके लिए एक desired qualification चाहिए, like a doctor, chartered accountant, lawyer. ये सभी लोग profession में आते हैं. They also established their business, but they need certain specific kind of professional qualification. Or third आता है employment. If you are working somewhere, if you are earning your livelihood, then also you are engaged in the business. So the business is an economic activity. It may be classified into the three parts: business, profession and employment. अब हम तीनों का क्लासिफिकेशन और कंपैरिजन भी करेंगे. बिजनेस को हम सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग के रूप में समझेंगे. ट्रेडिंग मीन्स परचेस, ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग तक समझेंगे. इट मीन्स परचेसिंग द गुड्स, इट मीन्स रॉ मटेरियल एंड द मशीनरी. प्रोसेसिंग द गुड्स, इट मीन्स ट्रांसफॉर्मिंग द गुड्स फ्रॉम द रॉ मटेरियल टू फिनिश गुड्स एंड सेलिंग द गुड्स टू द कस्टमर्स. इट इज़ द डेफिनेशन ऑफ द बिजनेस. हम ये कंसिडर करेंगे. प्रोफेशन मीन्स अक्वायरिंग द प्रोफेशनल नॉलेज, क्वालिफिकेशन and to establish and to render the expert services to the needy people, like a doctor gain the knowledge और वो फिर लोगों का इलाज करता है. और तीसरे में हम employment, जैसे कि कोई worker है workshop में या factory में काम करता है या कोई teacher school में पढ़ाता है. First, basis, mode of establishment. तो अगर आप कोई businessman बनना चाहते हैं, एंटरप्रेन्योर उसे कहते हैं, तो एंटरप्रेन्योर्स डिसीजन एंड अदर लीगल फॉर्मेलिटीज आपको फुलफिल करनी पड़ेगी. प्रोफेशन के लिए आपको प्रोफेशनल बॉडी से एक सर्टिफिकेट चाहिए. इफ़ यू वांट टू बिकम ए चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट का सर्टिफिकेट चाहिए. और एक आप एम्प्लॉय बनना चाहते हैं, यू नीड अपॉइंटमेंट लेटर. सेकेंड बेसिस आता है नेचर ऑफ वर्क, प्रोविजन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टू द पब्लिक. इसमें आपको गुड्स और सर्विसेज को बनाना है और लोगों को देना है. इसमें आता है रेंडरिंग द पर्सनलाइज्ड एक्सपर्ट सर्विसेज. एक डॉक्टर की अपनी जो एक्सपर्ट सर्विसेज है वो पेशेंट्स को देना है. और एक एम्प्लॉय को परफॉर्मिंग द वर्क एट द वर्क प्लेस. तीसरा आता है क्वालिफिकेशन, नो मिनिमम क्वालिफिकेशन इज नेसेसरी इन केस ऑफ बिजनेस. प्रोफेशनल में आपको हाईली क्वालिफाइड या मिनिमम क्वालिफिकेशन जो चाहिए वो होना चाहिए. और एम्प्लॉयमेंट के लिए भी आपको According to your post, you must be minimum qualified. Then आता है reward और return. Businessman को मिलता है profit, professional लोगों को मिलती है fees और employee को मिलती है salary और wages. Fifth आता है capital investment. जो भी कुछ आप पैसा लगाते हैं किसी भी business को start करने में, अपना professional क्लिनिक को स्टार्ट करने में, या फिर आप एम्प्लॉय कहीं पर काम करते हैं, तो क्या पैसा लग, कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है. कैपिटल मीन्स द अमाउंट वी इन्वेस्ट टू अर्न मनी, दैट इज़ व्हाट कैपिटल. तो यहाँ पर बिजनेस के लिए डेफिनेटली आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है अकॉर्डिंग टू द साइज ऑफ द बिजनेस. प्रोफेशनल केस के अंदर भी आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है टू एस्टेब्लिश योर ओन क्लिनिक, ओन ऑफिसेस. लेकिन एम्प्लॉय के लिए कोई कैपिटल की ज़रूरत नहीं होती, बिकॉज वो सिर्फ दूसरों एक एंटरप्रेन्योर के बिजनेस में जाकर काम करता है. तो देर इज़ नो रिक्वायरमेंट ऑफ द कैपिटल. रिस्क, बिजनेस में हाई रिस्क है. प्रोफेशनल के अंदर एक मॉडरेट रिस्क है, इसमें भी रिस्क तो है लेकिन इतनी ज़्यादा रिस्क नहीं है. एक डॉक्टर है, डेफिनेटली पेशेंट उसे मिलेंगे और वो इलाज करेगा. बट बिजनेस के अंदर ऐसा हो सकता है कि देर मे बी द चांस ऑफ चेंज इन द टेस्ट ऑफ द कंज्यूमर्स, स्ट्राइक्स, लॉकआउट्स, नेचुरल कैलामिटीज, मैनी मोर. और एक वर्कर को बिल्कुल भी रिस्क नहीं है, नो रिस्क. सेवन्थ आता है ट्रांसफर ऑफ द इंटरेस्ट.
ट्रांसफ़र पॉसिबल विद सम फॉर्मेलिटीज़। अगर आप कोई एक पर्सन ने बिजनेस एस्टेब्लिश किया, अगर वो अपना बिजनेस किसी और को देना चाहता है, वो पॉसिबल है। बट एक डॉक्टर अपने डॉक्टरी के सर्टिफिकेट्स किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, और एक एम्प्लॉय भी अपना जॉब किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। कोड ऑफ कंडक्ट, आपको किस तरीके से अपना बिजनेस को रन करना है। नो कोड ऑफ कंडक्ट इज़ प्रिस्क्राइब्ड, इट मीन्स आप बिजनेस के लिए अपने अकॉर्डिंग विदाउट लर्निंग एनी स्किल आप उसको कर सकते हैं। दुकानदार जैसे दुकान डालता है, अपने लेवल पर उसको मैनेज करता है, इट इज़ व्हाट द कोड ऑफ कंडक्ट। लेकिन एक डॉक्टर को एक प्रोफेशनली अपना क्लिनिक को सिस्टमेटिक मैनेज करना होता है, सो ही हैज़ टू फॉलो ऑल कोड ऑफ कंडक्ट। देन आफ्टर एम्प्लॉय को भी पर्टिकुलर जिस ऑर्गेनाइजेशन में वो काम करता है उससे रिलेटेड ऑल द कोड ऑफ कंडक्ट एम्प्लॉय हैज़ टू ओबे। एग्जाम्पल, एक बिजनेस का एग्जाम्पल हो है जैसे शॉप और फैक्ट्री, और यहाँ पर एग्जाम्पल आएगा जैसे कि लीगल मीन्स लॉयर, मेडिकल मीन्स डॉक्टर, चार्टर्ड अकाउंटेंट, और ये कोई भी पर्सन एम्प्लॉय केस के लिए, कोई भी पर्सन अगर बैंक में, इंश्योरेंस कंपनीज में, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में काम करता है तो वो इसी में आता है।